इस बोर्ड को ससुरा तुम कूड़ेदान में फेंक दो। हम इस बोर्ड के सब कुछ रिपेयर कर सकते हैं बस। हेलो गाइस, आज के इस वीडियो में हम TDA8932 या फिर कोई भी हो तुम्हारे पास कोई भी क्लास डी एम्पलीफायर सर्किट है या फिर एम्पलीफायर बोर्ड है, तो वो क्या होता है कि ज्यादातर इनमें प्रॉब्लम यही होते हैं कि ये डेड हो जाता है। मतलब कि पावर सप्लाई दे रहे हो, यहाँ पे पावर सप्लाई सही से दे रहे हो, तुम इनपुट सही से दे रहे हो, लेकिन स्पीकर में कोई साउंड नहीं आ रहा, एकदम ब्लैंक। लेकिन ना कोई नॉइस आता है, ना कोई क्लिपिंग, ना कोई इशू, मतलब कि एकदम कोई साउंड नहीं आता। तो उस प्रॉब्लम को हम कैसे ट्रैक कर सकते हैं और कैसे फिक्स कर सकते हैं, तो वही आज इस वीडियो में मैं तुमको व्हाट द हेल जो भी हो, बीच बीच में ये जुबान तुड़मुड़ा जाते हैं उसके लिए सॉरी लेकिन ससुरा इसमें प्रॉब्लम ये है कि ये ज्यादातर यही होते हैं। मेरे पास TDA8932 एक खराब हो चुका है, तो वो मैंने कैसे फिक्स किया, फिक्स हुआ कि नहीं। देखो भाई, पहली बात तो ये ओरिजिनल TDA8932 IC है जिसके ऊपर मैंने हीट सिंक लगा के रखा है। ये मैं तुमको हीट सिंक रिमूव करके नहीं दिखाऊंगा, मैं यहाँ पे राइट साइड पे ओरिजिनल पिक्चर जो है इसका वो दिखा देता हूँ, TDA8932 का देख लो। तो ये भाई हीट सिंक मैं रिमूव इसलिए नहीं करूंगा क्योंकि इसके पीछे जो एडेसिव लगा हुआ है ये खराब हो जाएगा ना, उसकी वजह से। यहाँ मैं तुमको सीधी सी बात बता देता हूँ। देखो भाई, इनमें ज्यादातर प्रॉब्लम्स क्या होते हैं कि गलत सप्लाई दे देने की वजह से या फिर ज़्यादा वोल्टेज दे देने की वजह से ज़्यादातर प्रॉब्लम होते हैं कि आईसी अंदर अंदर ही खराब हो जाते हैं या फिर आईसी जल जाते हैं, जो हमें ऊपर से दिखाई नहीं देते। समझ रहे हो, ज़्यादातर आईसी में ही प्रॉब्लम्स होते हैं। अभी तुम कैसे ट्रैक करोगे कि आईसी में प्रॉब्लम है कि कहीं और? देखो भाई, सीधी सी बात, सबसे पहले तुम पावर इनपुट दो, ठीक है? पावर वाले में इनपुट दे दो। मैं जूम करके दिखाता हूँ थोड़ा सा। ये जो है पावर है, ठीक है, पावर है, और ये आउटपुट है स्पीकर, और ये इनपुट है। तो कोई भी एम्पलीफायर सर्किट हो, हाँ, उसमें पहले तुम पावर दे दो। पावर देने के बाद तुम मल्टीमीटर से वोल्टेज टेस्ट करो, यहाँ पे सही से वोल्टेज टेस्ट करो। पहले देखो वोल्टेज आ रहा है कि नहीं, फिर तुम इसको ट्रैक करो। ये जो ये मेरे में देखो, मेरे में पीसीबी में ट्रेसेस जो है, देखो सीधी बात, यहाँ से नेगेटिव जो है, यहाँ से होके ये देखो प्लस जो है कैपेसिटर के प्लस में जा रहा है, और नेगेटिव जो है ये कैपेसिटर के नेगेटिव में जा रहा है। तो ऐसे ऐसे तुम ना ये इन कैपेसिटर्स के जो टर्मिनल्स है इनको टच करा करा के तुम चेक कर सकते हो कि वोल्टेज कहीं ड्रॉप तो नहीं है या फिर कम तो नहीं है, सही से मिल रहा है, कहीं फ्लक्चुएट तो नहीं हो रहा। अगर तुमने देख लिया कि सब कुछ सही है, उसके बाद देखो ये कैपेसिटर में कोई इशू तो है नहीं, ये कैपेसिटर फटफुटा तो नहीं गया, देख लेना, सही से देख लेना। उसके बाद तुम देखो ये कैपेसिटर्स के थ्रू फिल्टर होके जाके इस आईसी में इनपुट हो रहा है, तो इनपुट पे भी सही से देख लेना कि वोल्टेज सही मिल रहा है कि नहीं। तो देखो यार, मैंने फाइनली इसको खोल लिया है, हीट सिंक वगैरह। एडेसिव जाए तुम लोगों को क्लियर करके समझाना, कोई दिक्कत ना हो, वो अच्छी वाली बात है। तो तुम पावर कहाँ टेस्ट करोगे? सीधी बात, इस आईसी के 8 और 9 नंबर पिन में तुम पावर टेस्ट करोगे। मैं यहाँ से तुम काउंट करना, ठीक है? ये जो NXP लिखा हुआ है, NXP लिखा होने के ये जो है, ये 1 नंबर पिन है, ये दूसरा पिन है, तीसरा पिन है, ऐसे करके काउंट करना, ठीक है? ये है पहला, ये है दूसरा, ये तीसरा पिन, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, ये 8वां पिन, ठीक है? ये 8वां पिन और ये 9वां पिन। तुम काउंट कर करके ये 8वां पिन जो है, ये 8 नंबर, ये पॉजिटिव है, और ये 9वां जो है ये नेगेटिव है। तो इन दोनों में ही तुम पावर टेस्ट करोगे, ठीक है? मतलब कि वोल्टेज टेस्ट करोगे। अगर इन दोनों में प्रॉपर वोल्टेज सही आ रहा है तो पावर इनपुट तुम्हारा सही है। सही से तुम देख लेना, ठीक है? अगर तुम्हें आईसी में इनपुट प्रॉपरली मिल रहा है, मतलब कि तुम जो सप्लाई दे रहे हो 12 वोल्ट या फिर 24 वोल्ट जो भी हो, अगर तुम्हें ये आईसी तक वोल्टेज सही जा रहा है, तो सीधी बात, पावर सप्लाई में कोई इशू नहीं है, पावर तो प्रॉपरली जा रहा है। ये भी तुम लोग देख लेना कि ट्रेसेस वगैरह कहीं टूटा फूटा तो नहीं है, जला वला तो नहीं है, तो ट्रेसेस वगैरह देख लेना सही से। ये जो मतलब कि आंख लगा लगा के देख लेना। मतलब कि कभी कभी ऐसे भी होते हैं कि ट्रेसेस वगैरह जो ना वो घिस घिसा के उठ जाते हैं, तो समझ रहे हो ना। उसके बाद अगर तुम्हें दिखाई दे कि सब कुछ सही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, पावर सही जा रहा है, तब तुम क्या करना, उसके बाद क्या करना कि स्पीकर तो लगा ही रहने दो सब समय, ऑल टाइम जब टेस्ट करोगे स्पीकर लगा रहने दो, ठीक है? उसके बाद तुम क्या करना कि ग्राउंड के वायर को एक हाथ से पकड़ के, एक हाथ से पकड़ भी सकते हो या फिर नहीं भी पकड़ सकते हो, मैं तो बोलूंगा कि ग्राउंड के वायर को पकड़ के तुम उंगली से ना इन वाले इनपुट वाले पे टच करना। अगर वो नॉइस आ जाए तो सीधी बात, आईसी सही है। अगर नॉइस ना आए तो ये देखो इनपुट जो है, इनपुट करे फोकस कर लेना, करके प्रॉब्लम काहे को करता है। ऑडियो इनपुट देखो, ये जो है ये तुम्हारा सिग्नल, ठीक है? राइट चैनल या फिर लेफ्ट चैनल या फिर मोनो चैनल जो भी हो,
ये कैपेसिटर पे आ रहा है, फिर कैपेसिटर के थ्रू यहाँ जा रहा है, और ये जो ग्राउंड है, ग्राउंड भी यहाँ से आके इस कैपेसिटर के थ्रू ये तीसरे वाले पिन पे जा रहा है, देख सकते हो। तो यहाँ भी तुम देख लेना कोई प्रॉब्लम हो। मल्टीमीटर्स के थ्रू यहाँ तुम चेक कर लेना कि कंटिन्यूटी मिल रहा है कि नहीं, और ट्रेसेस को भी देख लेना कि कहीं खराब तो नहीं है, और ये भी देख लेना कि इनपुट वाले कैपेसिटर्स, एसएमडी कैपेसिटर्स सही तो है ना। अगर ये सब कुछ सही है, इनपुट भी सही जा रहा है, तब तो भाई तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। पावर भी ठीक जा रहा है, इनपुट भी ठीक जा रहा है, तब प्रॉब्लम कब होगा, कहाँ होगा प्रॉब्लम? प्रॉब्लम होगा आउटपुट में, ठीक है, आउटपुट में। और हाँ, एक और चीज तुम देखो, ये जो आउटपुट में जा रहा है ना, स्पीकर आउटपुट में भी कोई रेजिस्टेंस वगैरह है नहीं, ठीक है, आई मीन कोई कैपेसिटर वगैरह है नहीं। देख सकते हो ये आउटपुट निकल रहा है, आउटपुट निकल के सीधा कॉइल में जा रहा है, तो यहाँ कैपेसिटर खराब होने वाली कोई बात नहीं है, ठीक है। यहाँ पे भी देखो, ये देखो, आईसी से डायरेक्टली आउटपुट जो है जा रहा है कॉइल पे। तो भाई यहाँ पे तुम्हारा जो एसएमडी कैपेसिटर्स है वो खराब होने की कोई बात नहीं, अगर कोई खराब हो जाए तो रिप्लेस कर देना। कभी कभी क्या होते हैं कि ओवरलोड देने की वजह से ये जो कॉइल्स हैं, ठीक है, ये कॉइल्स टूट जाते हैं। अभी तुम क्या करना है कि स्पीकर तुम जहाँ लगाए हो आउटपुट जो है इन कॉइल्स के पहले वाले पिन में लगा देना है, पीछे नहीं लगाना, कॉइल्स के आगे वाले लगा देना। अगर इन दोनों पे स्पीकर के वायर्स लगाने पे साउंड आ रहा हो तो मतलब है ये कॉइल्स खराब हैं। तुम कॉइल रिप्लेस भी कर सकते हो या फिर तुम डायरेक्टली भी कर सकते हो, लेकिन उसमें नॉइस आएंगे और थोड़े से इश्यूज भी हो सकते हैं। मतलब ज्यादा कुछ प्रॉब्लम नहीं होंगे, लेकिन नॉइस का इशू आएगा। अगर कॉइल्स खराब होंगे ना तो इन दोनों पे स्पीकर लगाने पे काम कर जाएंगे। अभी कॉइल सही है कि नहीं वो तुम कैसे टेस्ट करोगे? मल्टीमीटर लो, मैं तुमको दिखाई देता हूँ यार। ये प्रॉब्लम कि मैं एक डिटेल्ड वीडियो बनाऊंगा, उसके लिए ना मैं तुमको ज्यादा नहीं दिखा रहा, एक डिटेल्ड वीडियो आएगा एकदम प्रॉपरली। मैं एक खराब आईसी लूंगा और उसको फिक्स करके दिखाऊंगा, तो वो वीडियो आएगा जल्दी नहीं आएगा, मैं झूठ बोल रहा हूँ। मेरे को एक खराब आईसी ढूंढना पड़ेगा, मतलब कि खराब एम्पलीफायर का सर्किट, तो ढूंढ के उसको ट्रैक करके, इशू को ट्रैक करके फिक्स करने की कोशिश करेंगे। मुझे भी नहीं पता कि फिक्स होगा कि नहीं, लेकिन कोशिश तो करेंगे। देखो भाई, तुम कॉइल्स को कैसे टेस्ट करोगे कि मल्टीमीटर लो, मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी पे रखो और कॉइल के इस वाले पॉइंटर पे एक लगाओ, यहाँ एक प्रॉब लगाओ और यहाँ एक प्रॉब लगाओ। अगर तुम्हें बीप मिले या फिर 1 या फिर 2 यहाँ पे रीडिंग आए तो भाई सीधी सी बात है, कॉइल तुम्हारा सही है। अगर बीप ना आए, हाँ बीप ना आए और यहाँ पे 1 दिखाए, मतलब कि कोई कंटिन्यूटी ना मिले, तो मतलब समझ लो ये जो है कॉइल खराब है। कॉइल्स को फेंक दो और डिरेक्ट कर दो, तो तुम्हारा वो जो है एम्पलीफायर सही हो जाएगा। प्रॉब्लम्स में ज्यादातर यही होते हैं कि आईसी खराब होता है, ये कॉइल्स जाता है, ट्रेस खराब हो जाते हैं, या फिर कोई जो इनपुट वाले कैपेसिटर्स वो खराब हो गए, ये पावर वाले वो खराब हो गए। मैंने जितने जितने कारण बताए, उन्हीं कारण के वजह से ये जो है एम्पलीफायर खराब हो जाता है। देखो भाई, सभी प्रॉब्लम्स हम फिक्स कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। बस एक ही प्रॉब्लम को हम फिक्स नहीं कर सकते, वो है इस आईसी को, ठीक है। अगर ये आईसी खराब हो जाए, इसको रिपेयर तो नहीं कर सकते, तुम सभी को पता है, आईसी तो हम रिपेयर नहीं कर सकते, सीधी बात। और अगर तुम चाहो कि ये आईसी उठा के फेंक दे और नया आईसी लगा ले, अगर तुम ऐसा करने की सोच रहे हो तो ये भी नहीं हो सकता, क्योंकि आईसी मिलता नहीं। कहीं ऑफलाइन मिल जाए तो मतलब कि तुम्हारा किस्मत बहुत अच्छा है, लेकिन मैंने तो खोज लिया, कहीं नहीं मिल रहा। ऑनलाइन तो बिल्कुल नहीं मिल रहा, आली बाबा पे मिल रहा था, लेकिन वो अभी भी स्टॉक पे नहीं है। तो मतलब समझ रहे हो ना, आली बाबा गलत बोल रहा हूँ, वो बैंगूड पे मेरे को मिल रहा था। तो तुम खोज लेना, अगर आईसी मिल जाए तो धन्य है, तुम आईसी चेंज कर दो। अगर तुम्हें आईसी ना मिले और ये आईसी ही खराब हुआ है तो तुम्हें ये बोर्ड फेंकना पड़ेगा। इस बोर्ड को ससुरा तुम कूड़ेदान में फेंक दो, कोई इसको रिपेयर नहीं कर सकता। आईसी खराब हो जाए और आईसी अगर ना मिले, जो कि ज्यादातर चांसेस है कि आईसी नहीं मिलेंगे तुमको, ये आईसी मिलता नहीं इसका, सीधी बात। चाइना में ही वो DIY पर्पस के लिए जो मैन्युफैक्चरर्स जो हैं इस बोर्ड के, उनको ही मिलता है आईसी। वो जो NXP उनको ही सप्लाई करते हैं, नॉर्मल कंज्यूमर्स के लिए अवेलेबल है नहीं। अवेलेबल है शायद, चाइना में अवेलेबल है, इंडिया में बिल्कुल भी अवेलेबल नहीं है। तो ये आईसी खराब हुआ है तो इसको तुम फेंक दो कूड़ेदान में और एक नया बोर्ड खरीद लो, सीधी बात। तो इसीलिए मैं बोलता हूँ कि इनको प्रॉपरली हैंडल करना पड़ेगा, पावर सही देना पड़ेगा, कहीं फ्लक्चुएट ना करे, कहीं पोलरिटी खराब ना हो, इनपुट भी सही से दो। मतलब समझ रहे हो, ये फ्रजाइल बहुत है। वैसे फ्रजाइल नहीं है, लेकिन फेंक दो कुछ नहीं होगा। लेकिन
वो इंटरनली ये जो कंपोनेंट्स है, ये जो सर्किट है, उसी तरीके से वो फ्रजाइल है। चलते हैं, बहुत अच्छे चलते हैं, लेकिन ख़राब अगर हो जाए ना तो रिपेयर हम नहीं कर सकते। रिलायबिलिटी बहुत ख़राब है, तो मतलब समझ रहे हो ना, हम रिपेयर ही नहीं कर सकते। फेंक दो इनको, फेंक दो, सीधी बात। हम इस बोर्ड के सब कुछ रिपेयर कर सकते हैं, बस इस आईसी को रिपेयर नहीं कर सकते। जो जो चीज़ें मैंने आज की इस वीडियो में तुम लोगों को बताए, तुम लोग सब कुछ टेस्ट कर लेना। अगर पता चले कि आईसी खराब है तो भाई कुछ नहीं कर सकते। बाकी कॉइल खराब है, कॉइल निकाल दो। एसएमडी खराब, वो रेजिस्टेंस और जो कैपेसिटर्स खराब है तो ये सही कर दो। अगर ट्रेसेस खराब है तो जंपर लगा दो। कैपेसिटर खराब है तो कैपेसिटर चेंज कर दो। ये ऐसे एसएमडी वाले कैपेसिटर्स नहीं होंगे तो भी चलेगा, नॉर्मल वाले कैपेसिटर्स लगा दो। ये कहाँ गया मेरा ससुरा, कहाँ गया, ये वाले कैपेसिटर्स लगा दो, ये वाले जो बोर्ड में मिलते हैं। इसको मत लगा लेना, मतलब ऐसे जैसे कि तुम लोग देख सकते हो यहाँ 35 वोल्ट है, तुम 25 वोल्ट भी लगा सकते हो। 25 वोल्ट मत लगाओ। अगर तुम 12 वोल्ट से चला रहे हो तो 25 वोल्ट लगा देना, लेकिन अगर तुम 24 वोल्ट से चला रहे हो तो यहाँ तुम 35 वोल्ट लगाओ। 35 वोल्ट 500 यूएफ। अगर तुम देखो भाई, सीधी बात मैं तुमको बोलना चाहूँ, यहाँ तुम 4700 यूएफ का 35 वोल्ट वाला एक कैपेसिटर लगाओ। इतने लगाने की जरूरत नहीं है, इनको निकाल के एक लगा दो। अगर तुम्हारे पास छोटे वाले हैं, ठीक है, 200 यूएफ का, 500 यूएफ का है, तो 3-4 लगा दो, काम चल जाएगा। तो भाई सब कुछ रिपेयर कर सकते हैं, बस आईसी को ही रिपेयर नहीं कर सकते, यही प्रॉब्लम है, सीधी सी बात है। आईसी रिपेयर मतलब आईसी को चेंज नहीं कर सकते, बाकी सब कुछ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आशा अगर तुम लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। अगर तुम्हारे पास ये खराब है तो कैसे टेस्ट करोगे और कैसे रिपेयर करोगे, मैंने सब कुछ बता दिया आज की इस वीडियो में। मिलते हैं अगले वीडियो में, गुड बाय। ये क्लिप मैं बाद में इसलिए रिकॉर्ड कर रहा हूँ क्योंकि उस वीडियो में कह के तो मैंने बोल दिया, लेकिन तुम लोगों को दिखाया नहीं, तो मैंने ये भी दिखा दिया कहाँ कहाँ तुम क्या टेस्ट करोगे। ये पिन कहाँ है, 8 और 9 नंबर पिन जो है वो पावर इनपुट का है, और दूसरा और तीसरा वाला जो है ऑडियो इनपुट का है। और तुम यहाँ से देख ही सकते हो, काउंट करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। यहाँ तुम देख ही सकते हो कहाँ से आउटपुट जा रहा है, देख सकते हो सीधा एकदम आंखों से, खुले आंख से दिख रहा है। कॉइल वाला कनेक्शन कहाँ है, देख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं।